तो गाइस आपको नए ब्लॉग में स्वागत है। यार हम तब जाने वाले हैं पहाड़ पे और मैं आपको अभी पहाड़ का व्यू दिखाऊंगा। गाइस आपको पहाड़ का पूरा व्यू दिख रहा होगा। ये राहुल भाई लाल कपड़ा पहन के जा रहे हैं और ये भी जाएंगे। भाई अपना मुंह तो दिखाओ। देखो गाइस ये भी जाएंगे और ये 3 लोग भी जाएंगे आ रहे हैं। ए तुम पास हगने के लिए जा रहे हो कि पानी पीने वाला है? गजब बेइज्जती है। देख सकते हो इसी तो पहाड़ को गंदा करने जा रहे हैं। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? और गाइस अभी अब हम सबको ये वाले तोती पे जाना है और अभी हम सब निकलना शुरू किए चलना। गाइस ये आपको दिख रहा होगा कितना मतलब उतान पे पहाड़ है और हम सबका चलते चलते हालत पंचर हो गया है। और मैं अभी आपको व्यू दिखाता हूँ। और गाइस मैं अभी आपको देख सकते हो गाइस ये आपको बहुत सुंदर व्यू दिख रहा होगा। आप इधर देख सकते हो गाइस। अभी मैं आपको और सुंदर सुंदर व्यू दिखाऊंगा गाइस। हम तब तक गए हैं और मेरे गैंग वाले आगे चले गए और मेरे को इधर पे अकेले तोड़ दिए। गाइस बहुत डर लग रहा है तो भी गाइस हम तब आगे बढ़ रहे हैं। अब भी गाइस एकदम मैं पूरा थक गया हूँ फिर भी मैं हार नहीं मानूंगा और अपने रास्तों पे आगे बढ़ते रहूँगा। बहुत ऊंचा पहाड़ था गाइस फिर भी हम तब कहते भी करके पार कर लिए है। और अभी मेरे गैंग वाले भी गायब हो गए, मतलब दिख नहीं रहे हैं। लगता है मेरे से आगे पहुंच गए। हम तब आगे अभी पहुंच रहे हैं गाइस। गाइस नमस्कार गाइस। और अभी आप देख सकते हो गाइस हम सब अभी पहाड़ के पास बैठे हैं और आपको दिख रहा होगा इतना दूर हम सबको आने समय बहुत मेहनत करना पड़ा और आपको मैं पूरा व्यू दिखा दे रहा हूँ गाइस। ये मेरे इधर का पहाड़ है और इस समय हम सब पहाड़ पे है और इधर बहुत अच्छी हवा भी आ रही है। और मेरे मतलब ये मेरे साथ में आए थे, ये मेरे से आगे पहुंच गए हैं। मैं अभी इधर ही पे हूँ क्योंकि मैं थक गया हूँ गाइस। मैं पानी भी नहीं लाया था इसलिए मैं थक गया और मेरे मतलब संगड़ी वाले से ये आगे पहुंच गए और मैं अभी पीते ही हूँ। और आपको व्यू कैसा लगा गाइस कमेंट में कमेंट करना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। अभी हम अपन भी आगे पहुँचेंगे तब आपको आगे का भी व्यू दिखाएंगे। तभी हम तब बिना रुके अभी आगे बढ़ेंगे और मेरे 2 यार बहुत ऊपर गए हैं। मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ गाइस। अब ये तब पहली तोती पे पहुँच गए हैं और अभी ये मतलब दूसरी तोती पे पहुँच गए। अभी हम तब पहली तोती पे ही अटके हुए हैं और अभी हम तब बिना रुके आगे बढ़ेंगे गाइस। चलो गाइस आगे बढ़ते हैं। ये आपको दिख रहा होगा अभी हम तब मतलब मेरे 2 लोग पहली तोती पे चले गए और अभी हम सबको भी पहली तोती पे जाना है। और पहली तोती पे जाने के लिए हम सबको बिना रुके चलना पड़ेगा गाइस। और अभी हम सब चलते हैं। हम तब आ गए हैं और पहली तोती पे पहुंचने के लिए गाइस थोड़ा सा पहाड़ बाकी है। और इधर का व्यू गाइस क्या सुंदर व्यू है और बहुत सुंदर व्यू भी आ रहा है। और गाइस इधर बहुत अच्छी अच्छी हवा बह रही है। गाइस मैं एकदम थक गया हूँ फिर भी गाइस मैं आगे जाऊँगा और अभी मैं आपको इतने ऊपर का व्यू दिखाऊँगा। इतने ऊपर से मेरा पहाड़ और मेरा मतलब एरिया कैसा दिखता है आपको। इतने ऊपर से गाइस मैं आपको अभी व्यू दिखाने वाला हूँ। चलो गाइस मैं अभी आपको व्यू दिखाता हूँ। गाइस आपको दिख रहा होगा मेरे एरिया का व्यू, मेरे एरिया का पहाड़ आप देख सकते हो गाइस कितना खुले पहाड़ है। और मेरा एरिया देखो इधर से कैसा दिख रहा है कमेंट में कमेंट करो। और अभी मैं और ऊपर जाऊँगा तब कमेंट करना कि कैसा दिख रहा है। देखो गाइस कितना सुंदर व्यू है, आप इधर का भी व्यू देख सकते हो गाइस। और अभी हम तब थक गए और अभी हम तब आराम कर रहे हैं। मैं आपको अभी मतलब ढलान दिखाऊंगा कितना ढलान से मैं ऊपर आया हूँ गाइस। और गाइस इतना में गाइस पूरा मेरे को डर लग रहा है फिर भी गाइस मैं ऊपर जाना चाहता हूँ और बहुत खतरे वाला काम है गाइस। और मैं तो भी अपनी मतलब लगन और मेहनत से मैं ऊपर चढ़ के आपको दिखाऊँगा। गाइस ये आपको दिख रहा होगा ये खाई है, ये खाई हम तब पार करके आए हैं गाइस। और नीचे उतरने में भी गांड फट रही है, पूरा डर लग रहा है हम सबको नीचे कैसे उतरे। फिर भी गाइस मैं आपके लिए नीचे उतर के दिखाऊंगा। भाई तब मेरा रोने का मन कर रहा है क्योंकि मैं नीचे नहीं उतर पा रहा हूँ। गाइस ये आपको दिख रहा होगा इतना मतलब चढ़ाई हम तब चढ़ के आए थे ऊपर
और गाइड मेरे को पानी के चक्कर में प्यास लग गई, इसलिए हम तब ऊपर नहीं जा पाए गाइड। और गाइड अभी नीचे जाना है गाइड, जितना नीचे जाना है अभी हम तब नीचे उतर रहे हैं गाइड। गाइड मैं एकदम थक गया हूँ गाइड, अब मैं आगे नहीं जा पाऊँगा। अब गाइड मैं नीचे उतर जा रहा हूँ। मेरे ये तंगड़ी वाले थे, ये तो ऊपर चले गए हैं, अभी तब बाद में उतरेंगे। अभी मैं नीचे जा रहा हूँ गाइड, यहाँ से घर पे भाग जाऊँगा। गाइड मेरा एकदम हालत पंचर हो गया है, अब मैं ऊपर नहीं चले जाऊँगा गाइड। ब्लॉग एडिट समाप्त हो गया गाइड, मेरे को क्षमा कर देना गाइड। मैं ऊपर जाके वीडियो नहीं बना पाया, मेरे को बहुत बुरा लग रहा है, मेरे को क्षमा कर देना, माफ़ कर देना गाइड। और अभी मैं जा रहा हूँ घर पे और मेरे को प्यास भी लगी है, मेरा ताज भी फूल रहा है गाइड। बहुत कठिन पहाड़ है चलना, और अभी मैं नीचे जा रहा हूँ, मतलब जा नहीं पाया गाइड, बट बुरा लग रहा है, पर क्या कर सकते हैं गाइड। इतना में गाइड मेरे को मतलब प्यास बहुत तेज़ लगी है गाइड, पानी वानी लाया नहीं हूँ। अब अगली बार मैं कभी आऊँगा आपको दिखाऊँगा कि मैं पानी वानी लेके आऊँगा, और ऊपर तब चलेंगे गाइड, तब मैं आपको पूरा व्यू दिखाऊँगा। अभी मैं नीचे जा रहा हूँ, नीचे उतरने जा रहा हूँ गाइड। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में कमेंट करना, अच्छा लगा तो लाइक करना, और भी अच्छा लगा सब्सक्राइब करना गाइड। मैंने आपके लिए गाइड इतना ऊपर पहाड़ मैंने आपके लिए खाली चढ़ लिया गाइड। और गाइड आपको व्यू कैसा लगा कमेंट में बताना गाइड। चलो गाइड बाय, ऐसे ब्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अब गाइड नए ब्लॉग में मिलेंगे।